हेलो एवरीवन, दिस इज सॉल एंड वेलकम बैक टू कुकिंग सॉल। आज की वीडियो में जो है मैं करने वाली हूँ स्पाइसी नूडल्स चैलेंज चलें या हिकअप चैलेंज चलें। पहले भी जो मैंने लास्ट हिकअप चैलेंज किया था वो फेल हो गया था, तो मुझे कुछ कमेंट्स आए थे कि दोबारा से जो है हिकअप चैलेंज करें जो मतलब सक्सेसफुल हो। मुझे ये तो नहीं पता कि सक्सेसफुल होगा कि नहीं होगा, लेकिन फिर से मैं जो हिकअप चैलेंज करने वाली हूँ। आज मेरे पास ये है प्रीमियम एक्स्ट्रा हॉट चिकन नूडल्स हैं, मतलब ये 2x लेवल की स्पाइसी ही है, ठीक है। तो इससे आज हम करेंगे। सॉसेस मैंने कहा आपके सामने डालूंगी। ये गरम गरम है, आप इसमें से स्टीम आती देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कब आ जाते हैं कि नहीं आते हैं। मेरे माउथ बर्निंग हो रही है, मेरा मुंह जल रहा है इस टाइम और आप लोगों को दिखा नहीं सकती। मुझे बोलना नहीं जा रहा, मेरी आंखों में ना इस टाइम पानी आया हुआ है और मैं हम लोग दिखा देते हैं। मुझसे बोलना मुश्किल हुआ है, मेरा माउथ जो है ना इस टाइम मुंह जल रहा है और चक्कर आ रहे हैं, मुझे डिजीनेस फील हो रही है बहुत ज़्यादा। मुझे नहीं लगता कि मुझे हिकअप्स आएंगे। मैंने आपको मतलब लास्ट वीडियो में बताया था कि जब भी मैं स्पाइसी खाती हूँ ना तो मुझे डिजीनेस फील होती है, मुंह चलता है, माउथ बर्निंग होती है, पर मुझे कभी भी हिकअप्स नहीं हुए स्पाइसी खाने से। तो हिकअप्स यानी से मैं जब भी आप मतलब दोबारा बोलेंगे अगर फिर भी मैं अगेन भी करूँगी ना स्पाइसी खा के, तो तब भी मुझे हिकअप्स नहीं होंगे, मुझे पता है ये बात, क्योंकि मैंने बहुत दफ़ा स्पाइसी खाया पर मुझे हिकअप्स नहीं होते। अलबत्ता मेरा मुंह बहुत जल रहा है स्पाइस खा के। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, किसी नई फूड या फूड चैलेंज से। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।